कृष्णा, राम कृष्ण हरि। इधर फूल है। देखिए सुबह की शुरुआत हो गई है फूलों के साथ। सभी को सुप्रभात मौसी। अभी थोड़ा हमारा गार्डन का पेड़ों है ऊपर, बंदर हाँ आए। हाँ बंदर ऊपर गार्डन में हम देख रहे हैं कहाँ कहाँ क्या क्या लगे हैं। देखिए यहाँ पे बंदरों की भी एंट्री हो गई है। ये पूरा क्या बोलते हैं, अमरूद पूरा खा रहे हैं। देखिए देखिए मौसी। अभी ये हमारा हारू उधर बैठा है, बंदरों का पीछा कर रहा है। इधर बहुत सारे, अरे अरे मौसी मौसी इधर आ जाओ। ये भगवान मेरे ऊपर कूदेगा। देखिए ये हमको मान नहीं रहा, हम बंदरों का पीछा कर रहे। बंदर मामा हमारे अमरूद मत खा भाई, थोड़े तो छोड़ दे हमारे लिए। देखिए यहाँ पे अमरूद कितने लगे हैं। मौसी हमारे ऊपर कूद ना जाए।